अगर आप चाहते हैं कि आपकी बिल्ली सेहतमंद जिंदगी बिताए तो आज से ही ये मिक्स डाइट प्लान शुरू करें। सबसे पहले बिल्ली को दिन की शुरुआत हल्के खाने से करवाएं। सुबह के समय ड्राई कैट फूड का एक छोटा बाउल काफी है। ड्राई फूड में प्रोटीन, विटामिन और फाइबर होता है जो बिल्ली के दांतों को मजबूत और पेट को साफ रखता है। साथ में ताजा पानी जरूर रखें। बिल्ली दूध की जगह पानी से ज्यादा फायदा उठाती है। अगर आपके पास किटन है तो ड्राई फूड को थोड़ा सा गुनगुने दूध या पानी से नरम करके दें। दोपहर के समय बिल्ली को उबला हुआ चिकन या बीफ दें, बिना नमक, मिर्च या तेल के। अगर कभी चिकन उपलब्ध न हो तो मछली भी दे सकते हैं, लेकिन हफ्ते में 2 बार से ज्यादा नहीं। शाम के समय बिल्ली को वेट कैट फूड देना सबसे बेस्ट है। ये सॉफ्ट और प्रोटीन रिच होता है। ये बिल्ली के शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता और उसकी फर को चमकदार बनाता है। सोने से